ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الطلاق مرتان، فإمساكٌ بمعروف أو تسريح بإحسان. آمنت بالله، صدق الله العظيم، وبلغنا رسوله النبي الكريم الرؤوف الرحيم عليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رسول رحمة، مالك جنة، شفيع أمة، سرافا جود و سخاوت، باعث خیر و برکت، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، من صلی علیہ فی یوم الجمعہ 80 مرتا غفرت له ذنوب 80 عاما. میرے حضور فرماتے ہیں، جس نے مجھ پر جمعہ کے دن 80 مرتبہ درود پاک پڑھا، اللہ رب العالمین اس کے 80 برس کے گناہ مٹا دے گا. سبحان اللہ. کل جمعرات ہے، پرسوں جمعہ ہے. اس حدیث پاک کو آپ ہمیشہ یاد رکھیں، اور جب بھی جمعہ کا دن آئے اور جتنا زیادہ سے زیادہ ہو سکے تو درود پاک پڑھا ہی کرے، لیکن خاص کر اس حدیث پاک کی فضیلت کو پانے کے لیے 80 مرتبہ ضرور ضرور جمعہ کے دن درود و سلام پڑھنے کی سعادت حاصل کر دیا کرے. آئیے نہایت کی محبت اور عقیدت کے ساتھ دل لگا کر گنبد خضرا کا پرنور تصور اپنے ذہن و فکر میں بسا کر، آنکھوں کو بند کر کے، سروں کو جھکا کر، نہایت کی تعظیم اور احترام کے ساتھ اپنے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں. اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وقديمنا ونبينا مولانا محمد وبارك وسلم. صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله عليه السلام. حضرات محترم، ترتیب وار طلاق کے ضروری مسائل بیان کیا جا رہا ہے، اور آج یہ تیسرا ہفتہ ہے. دو ہفتہ طلاق کے مسائل پر کلام کیا جا چکا ہے، اور میں آپ سے یہ عرض کروں گا کہ جن کا چھوٹ گیا ہے، بہت ہی اہم اہم مسائل جو آپ کی زندگی میں کام آنے والے ہیں، وہ مسائل پچھلے دو ہفتوں میں بیان کیا گیا. یوٹیوب پہ وہ بیان طلاق کے ضروری مسائل پارٹ 1 اور پارٹ 2 کر کے موجود ہے. اگر آپ سے باقی رہ گیا ہو تو ہو سکے تو آپ اس کو ضرور سن لینا. آج تیسرا ہفتہ ہے. پچھلے ہفتہ جہاں سے ہم نے چھوڑا تھا، مسائل جو ضروری تھے، میں آج وہاں سے شروع کرتا ہوں. پچھلے ہفتہ ہم نے یہ بات آپ کو بتائی تھی کہ طلاق اگر دینے کی ضرورت پیش آ جائے اور طلاق کے بغیر کوئی چارہ نہ رہے، اب ایسی صورت میں شریعت کا حکم یہ ہے کہ پھر طلاق دے. لیکن طلاق دینے کا طریقہ کیا ہے تاکہ اس کا کام بھی بن جائے، طلاق بھی واقع ہو جائے، اور پھر کبھی بھی اگر اس کو ضرورت پیش آئے کہ اسی بیوی کو نکاح میں رکھنا چاہے
तो बगैर हलाला किए हुए नए महर से निकाह करके उसे अपनी बीवी बना सकता है। उसका तरीका यह है कि शरीयत का हुक्म यह है कि अगर तलाक देने की ज़रूरत पेश आ जाए, कोई रास्ता ना रहे निभाव का, तो पहला काम ये करे कि सिर्फ एक तलाक दे, वो भी तोहर में। तोहर कहते हैं पाकी की हालत में, जब औरत नापाकी के अयाम में ना हो, पाकी का की हालत हो, और उस हालत में औरत से कुर्बत भी ना किया हो, सुन्नत भी ना किया हो, तो हुक्म ये है कि उस पाकी के पीरियड में एक तलाक दे, उसके बाद छोड़ दे। एक तलाक देने के बाद उसको छोड़ दे। अब दूसरी तलाक, तीसरी तलाक ना दे। अब होगा ये कि अगर एक तलाक देने के बाद उसको छोड़ दिया, यहाँ तक कि तीन हैज, हैज कहते हैं कि जो औरतों के नापाकी के अंजाम महीने में आते हैं, उसको इस्तेदारे शराब में हैज कहा जाता है। मैं हैज बोलूँगा और पाकी के अंजाम को तोहर कहा जाता है। ये दो लफ्ज आप याद रखना, हैज और तोहर। हैज नापाकी के जो पीरियड होते हैं इसको हैज बोलते हैं, और पाकी का जो पीरियड होता है उसको तोहर बोलते हैं। ये दो लफ्ज याद रखना, हम उन्हीं दो लफ्जों को बार बार आपसे रिपीट करेंगे ताकि आप समझ जाना। तो फरमाया कि एक तलाक हालत तोहर में औरत को दे दिया, अब उसको छोड़ दे, यहाँ तक कि उसके बाद तीन हैज गुजर जाए, वो औरत उसके निकाह से निकल जाएगी, ठीक है ना। यानी आपको दूसरी तीसरी तलाक देने की ज़रूरत नहीं पेश आएगी। जैसे ही तीन हैज उसके गुजर गए तलाक देने के बाद, जो उसकी इद्दत है खुद ब खुद वो औरत निकाह से निकल जाएगी। अब कभी भी दो चार, दस साल, बीस साल, पचास साल के बाद भी अगर फिर से उस औरत को अपने निकाह में लाना है, तो नहायत ही आसान तरीका है कि दो गवाहों की मौजूदगी में नए महर के साथ में उससे निकाह कर ले, तो आपकी बीवी बन जाएगी। यानी हलाला करने की ज़रूरत पेश ना आएगी। लेकिन एक बात ये याद रखना कि अब जो आपने उससे निकाह किया, जैसे एक तलाक दिया था और उसको छोड़ दिया, इद्दत गुजर चुकी, तो वो औरत निकाह से निकल गई। अब आपकी मर्जी है, औरत भी चाहती, आप भी चाहते निकाह करना, वापस आप निकाह में ले आए। अब ये याद रखेंगे कि सिर्फ आप दो तलाक का इख्तियार रखते हैं। अब कभी भी दो तलाक अगर दे देंगे तो मुकम्मल तौर से वो औरत निकाह से निकल जाएगी, फिर बगैर हलाला के निकाह नहीं हो सकता है। और मैंने कहा था कि हलाला का बयान हम आखिर में करेंगे, बाद में करेंगे, ठीक है ना। इसकी तफसील भी बताएंगे, इसका तरीक़ार क्या होता ये भी बताएंगे। उसके बाद तीन तलाक का मौजू आज पूरे हिंदुस्तान में उठा हुआ है, गैर मुस्लिम भी इसमें अमल दखल करना शुरू कर दिए हैं। तो तीन तलाक एक मजलिस की होती है कि नहीं होती है, इसकी तफसील सारी इंशाअल्लाह हम आइंदा दर्स में बताएंगे। आज जो बात मैं आपको अर्ज कर रहा हूँ, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट और बहुत ही अहम बातें हैं। तो ये बात आपने समझ लिया कि इस तरह तलाक देने को जिस तरह अभी आपने सुना, इसको तलाक अहसन कहते हैं। शरीयत के नज़दीक सबसे पसंदीदा यही तरीका है तलाक देने का। दूसरा तरीका है तलाक हसन। ये तलाक की सूरतें हैं, तीन सूरतें हैं, तलाक अहसन है, तलाक हसन है और तलाक बिदअत है। तो पहला तरीका कि तोहर की हालत में औरत को एक तलाक दे और उसमें औरत से कुर्बत ना किया हो, जिस तोहर में कुर्बत ना किया हो, एक तलाक दे उसको छोड़ दे, यहाँ तक कि उसकी इद्दत गुजर जाए, वो औरत निकाह से निकल जाएगी, बाइना हो जाएगी, ये तलाक अहसन है, ठीक है ना। ये सबसे बेहतर तरीका तलाक देने का है। अगर कभी जरूरत पेश आए तो इसी तरीका को इख्तियार किया जाए। अगर ये तरीका इख्तियार करेंगे तो आपकी फिर बचत रहेगी, आपके इख्तियार रहेगा। और मैंने ये भी बताया, अगर एक तलाक दे दिया और अभी औरत की इज्जत गुजरी नहीं है, बाकी है, अभी तीन माहवारी उसकी गुजरी नहीं, तीन हैज नहीं गुजरा, उससे पहले पहले आप चाहते हम दोनों मिल जाए, तो आपको निकाह भी पढ़ाने की जरूरत नहीं है, बल्कि आप जबान से कह सकते हैं, जिसको रजाक कहते हैं, कि हमने अपनी बीवी को लौटा दिया, फिर बदस्तूर आपकी बीवी है, या जबान से नहीं भी कहते, आप जाए उसको अपने घर ले आए और मेरी बीवी के जो मामला होते हैं उसके साथ उस तरह सुलूक करें, आपकी बीवी है। यानी आपको जब तक वो औरत इज्जत में है, अगर एक तलाक दिया है
और जब तक वो औरत इज्जत में है आपको निकाह पढ़ाने की भी जरूरत नहीं है, वो आप उससे रजात कर सकते हैं, उसको लौटा सकते हैं, जबान से भी कह सकते हैं कि मैंने उसको लौटा लिया, या उसके साथ जो मियां बीवी के मामला थे उस पर आप कर सकते हैं, तो भी आपकी बीवी है, निकाह की जरूरत नहीं है। निकाह की जरूरत उस वक्त पड़ेगी जबकि उसकी इद्दत की पीरियड में आपने उससे रजात ना की है, उसको लौटाया नहीं है, यहाँ तक की इद्दत गुजर चुकी तब भी आपको सिर्फ नए महर के साथ में निकाह करना है, दूसरा और कुछ नहीं करना। ये सबसे अच्छा, सबसे बेहतर और सबसे अच्छा तरीका ये है। अगर कभी भी जिंदगी में तलाक देने की जरूरत पेश आए तो शरीयत का हुक्म यह है कि यही तरीका अपनाए। ये तरीका अपनाएगा इंसान तो सारी जिंदगी कभी भी पछताएगा नहीं। लेकिन जहालत का क्या कहा जाए, लोग समझते हैं कि तीन तलाक जब तक देंगे नहीं तब तक हमारी बीवी निकाह से निकलेगी ही नहीं, लिहाजा फौरन ही तीन तलाक बोल देते हैं। अब तीन तलाक बोल दिया, अब सारे रास्ते बंद, अब उसको लौटा भी नहीं सकता है। अब बहुत लंबी पूरी सीजन है और मैं इंशाल्लाह बाद में करूंगा, फिर गुनाह भी है। अब उसके बाद अब बगैर हलाला के उस औरत को अपने पास रखना किसी सूरत में जायज नहीं है। लिहाजा कभी भी जिंदगी में ये अहद कर ले गलत तलाक देना है तो तीन तलाक अपनी जबान से हरगिज हरगिज नहीं बोलेंगे। बहुत ज्यादा एक या उससे ज्यादा अगर तलाक दे तो दे सकते हैं, दो दे सकते हैं, तीसरी नहीं दे सकते हैं। दो तक तो आपके पास आसानी है, आपके पास उसात है, गुंजाइश है। अगर एक दिया है तो भी आप लौटा सकते हैं, रजात कर सकते हैं, दो भी दिया तो भी रजात कर सकते हैं, लेकिन तीन अगर दे दिया अब सारे रास्ते बंद हो गए। अब आप अपनी बीवी को निकाह में नहीं ला सकते हैं जब तक कि वो औरत किसी और से निकाह ना करे, उससे कुर्बत ना करे, उसके बाद वो तलाक देगा, फिर उधर गुजारेगी, फिर जाकर के आएगा। उसके तफसील इंशाल्लाह मैं आगे वाले दर्स में अर्ज करूंगा। तो ये तलाक आसान है, ये तरीका अपनाया जाए, इसको सब लोग अच्छी तरीके से याद करेंगे। दूसरा तरीका शरीयत के नजदीक ये है तलाक हसन, उसकी सूरत ये है तलाक हसन की कि हर तोहर में, तोहर के माने पाकी, याद रखे तोहर के माने पाकी, हर तोहर में जब औरत के पाकी के अंजाम में एक तलाक दे, जैसे कि औरत हैज से पाक हुई तो एक तोहर आया उसमें कुर्बत ना करे, एक तलाक दे दे। उसके बाद फिर औरत के हैज के अंजाम आएंगे, हैज के अंजाम गुजर करके जब दूसरे पाकी के दिन आए दूसरी तलाक दे, फिर उसके बाद फिर औरत को हैज आ करके फिर जब पाक होगी तीसरा तोहर का अंजाम आएंगे तो तीसरी तलाक दे। तो ये जो है ना तलाक हसन है, ये तरीका भी इख्तियार किया जा सकता है, इसमें भी आपको गुंजाइश है। एक तलाक दे दिया, अभी तीन माहवारी उसकी जब तक इद्दत गुजरेगी तब तक आपको सोचने का मौका है, चाहे तो उसको लौटा सकते हैं और नहीं रखना चाहते हैं, यानी हर तोहर में एक एक तलाक दे, यहाँ तक कि तीन तोहर में तीन तलाक हो जाएगी तो औरत बिल्कुल निकाह से निकल जाएगी, वो औरत मुकद्दसा हो जाएगी, यानी अब उसको आप लौटा नहीं सकते हैं, बल्कि अब उससे कभी निकाह करना चाहेंगे तो वही सूरत हलाला की है कि वो किसी और से निकाह करेगी, उसके साथ रात गुजारेगी, फिर जाकर के आपसे निकाह की सूरत बनेगी। ये तलाक हसन कहते हैं कि हर पाकी के दिनों में जिसमें कुर्बत ना की हो औरत को सिर्फ एक एक तलाक दे, ये तलाक हसन है, ये तरीका भी इख्तियार कर सकते हैं। लेकिन जो तरीका पहले हमने बताया कि एक ही तलाक दे एक तोहर में, उसके बाद फिर उसको छोड़ दे, वो औरत निकाह से निकल जाएगी, इसमें आपकी बचत है, आपकी हिफाजत है, आपकी ये गुंजाइश है, कभी भी उसको अपने निकाह में रखना चाहते हो तो रख सकते हैं। ये दो सूरत हो गई तलाक हसन की, तलाक अहसन की। तीसरी सूरत है तलाक बिदात, ये तलाक बिदात गुनाह है। तलाक बिदात क्या है, वो गुनाह है। तलाक बिदात कहते हैं कि एक ही वक्त में तीन तलाक दे दिया, ये बहुत बड़ा गुनाह है, मामूली नहीं है। एक ही पीरियड में जैसे कि देते हैं ना एक मजलिस में तीन तलाक दे दिया, तलाक तो हो जाएगी। ये बात याद रखना कि इंसान अपनी बीवी को कभी भी तलाक देगा वो तलाक हो जाएगी, चाहे वो नापाकी के अंजाम में हो तब भी हो जाएगी। एक ही बारगी में तीन मरतबा कह दिया, जैसे कह दिया कि तुझे तीन तलाक है तब भी तलाक हो जाएगी। इसी तरीके से अगर औरत हालत हमल में हो, पेट में बच्चा है, तलाक दिया तब भी तलाक हो जाएगी। इसी तरीके से मर्द ने खून पर तलाक दिया तो भी तलाक हो जाएगी।
फोन के जरिए से तलाक तो हो सकता है लेकिन निकाह नहीं हो सकता है, निकाह टेलीफोन पर नहीं हो सकता, तलाक हो सकती है। दूसरा, अगर मैसेज वगैरह खत के जरिए से, मैसेज के जरिए से, व्हाट्सएप के जरिए से और क्या कहते हैं फेसबुक के जरिए से किसी भी तरीके से अगर मर्द ने तलाक दिया तो हर सूरत में औरत को तलाक हो जाएगी। बाद औरतें ये बहाना बनाती है कि मर्द ने तलाक दिया औरत ने कबूली नहीं किया तो कहां से होगी। ये बात याद रखना कि अगर मर्द ने तलाक दिया और मर्द इकरार कर रहा हमने तलाक दिया, औरत कबूल करे या ना करे बहरहाल तलाक हो जाएगी। अच्छा ये भी याद रखना, बात तो ये बहाना बनाते हैं औरत ने सुना ही नहीं तो तलाक कहां से होगी। तो याद रख लेना तलाक के लिए औरत का सुनना जरूरी नहीं है। अगर मर्द किसी गोशे में कोने में जाकर के तलाक कहेगा तो भी औरत को तलाक हो जाएगी। उसके लिए गवाह भी जरूरी नहीं है, औरत का सुनना भी जरूरी नहीं है, औरत का कबूल करना भी जरूरी नहीं है। गर्ज भी किसी भी तरीके से, हत्ता कि इंसान ने अगर मजाक के तौर पर भी तलाक कहा ना, मजाक के तौर पर और कहा कि तुझे तलाक है तब भी तलाक हो जाएगी, खुशी में कहा तब भी तलाक हो जाएगी, गुस्से में कहा तब भी तलाक हो जाएगी, शराब के नशे में कहा तब भी तलाक हो जाएगी। बहाना बनाते लोग तलाक देने की बात ना करते, गुस्सा बहुत हो गया था गुस्से में थी मतलब बातें दिया, तो तलाक ज्यादातर गुस्से ही में होता है, खुशी में कोई अपनी बीवी को तलाक नहीं देता है तो गुस्से में तलाक हो जाएगी। इसी तरह शराब वगैरह पिया, नशा है, अगर कि उसको होश नहीं है लेकिन उसमें तलाक के लफ्ज निकल गए तो भी तलाक हो जाएगी। तो तलाक का मामला बहुत नाजुक है, बहुत नाजुक है, मजाक में, गुस्से में, होश में, बेहोश होश में या शराब के नशे में तलाक दिया, तन्हाई में तलाक दिया, मोबाइल पर तलाक दिया, व्हाट्सएप पर तलाक दिया, मैसेज के जरिए से तलाक दिया, हर सूरत में तलाक वाक़े हो जाएगी। ये बात अच्छी तरीके से याद रखना। ये मसाइल चूंकि लोग पूछते हैं और लोग बहाना बनाते हैं इस वजह से हमने कहा आपको बता देंगे तो आपको पता चल जाएगा। तो ये तीन सूरतें हैं। तीसरी सूरत में याद कर रहा था तलाक बिदात कि एक मजलिस में तीन मरतबा अगर तलाक कहा तो वो तलाक वाकई हो जाएगी और ऐसी तलाक वाकई होगी अब वो औरत फौरन उसके निकाह से निकल जाएगी, अब कोई रास्ता नहीं है। याद रख लेना अगर तीन मरतबा बोल दिया शोहर ने तलाक, जैसा कि लोग बोल देते हैं अब चाहे कहे इस तरह तलाक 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 जाए कह दिया कि तुझे तीन तलाक, उस औरत को तीन तलाक हो गई, वो औरत फौरन अपने शोहर के निकाह से निकल गई। अब उस वो औरत उससे निकाह नहीं कर सकती है, न वो शोहर अपनी बीवी से निकाह कर सकता है जब तक कि हलाला ना हो जाए। ये बात अच्छी तरह याद रख लेना। लिहाजा इसी वजह से बताया जा रहा आपको बार बार कि हरगिज हरगिज अपनी जबान से कभी भी तीन तलाक का लफ्ज इस्तेमाल मत करना, तीन तलाक मत कहना, तलाक ही देना है अगर बीवी को कोई चारा नहीं है। एक तलाक दो तलाक बहुत हो गया, दो तलाक आप देंगे आपको गुंजाइश रहेगी, आपको सोचने का मौका है, आप कभी भी चाहेंगे बगैर हलाला किए सिर्फ आपको दो गवाहों की मौजूदगी में नए मेहर से निकाह पढ़ाना है, निकाह पढ़ा देंगे आपकी बीवी, हलाला की नौबत उठानी नहीं पड़ेगी। लेकिन तीन अगर कह दिया तो समझ लिया कि आपके हाथ से तीर निकल चुका है, अब आपके पास कोई रास्ता नहीं है। फिर आलिमों के पास जाकर कहते हजरत रास्ता कोई निकाले, आलम रास्ता कहाँ से निकालेंगे, रास्ता आपने खुद ही बंद कर दिया तीन तलाक दे करके, और तीन तलाक देना ये क्या है, गुनाह है, इसको तलाक बिदात कहते हैं। इसी तरीके से औरत के नापाकी के इल्जाम में हैज के दिन है, हैज के दिनों में भी औरत को तलाक देना गुनाह है, ये तलाक बिदात है लेकिन तलाक हो जाएगी। देखो तलाक एक गोली है, गोली बंदूक की गोली होती है ना, तो बंदूक की गोली इंसान किसी भी हाल में हो जब भी आप गोली मारेंगे गोली लग जाएगी, ये तो नहीं नहीं लगेगी ना, जब भी गोली मारेंगे चाहे इंसान बेहोश हो, सो रहा हो, जाग रहा हो, कुछ काम कर रहा हो, नमाज पढ़ रहा हो, किसी भी सूरत में गोली मारेंगे निशान लगाकर तो गोली तो उसको लग जाएगी। ये तो नहीं कहेगा तो नमाज पढ़ा गोली नहीं लगी, गोली तो लग जाएगी। बस तलाक का मामला ऐसे ही है कि तलाक एक गोली है, जब भी शोहर तलाक देगा उस औरत को तलाक हो जाएगी, वो औरत किसी भी हाल में हो, चाहे हैज में हो, पाकी में हो, हमल में हो, किसी भी सूरत हाल में हो, उसको तलाक वाकई हो जाएगी। लेकिन अगर हैज में तलाक दिया तो गुनाह है, इसी तरीके से अगर औरत को एक बार की तीन तलाक दे दिया तो भी गुनाह है। या क्या कहते हैं कि इस तरह की बिदात की बहुत सारी किस्में हैं, या कि औरत की तोहर की पाकी के अय्याम में, लेकिन उस पाकी में शोहर ने उससे कुर्बत कर लिया है
फिर अगर तलाक देता है गुर्बत करने के बाद तो ये तलाक़े मदार थे तो भी अच्छा नहीं है, बल्कि तलाक़े आसर उस वक़्त बनेगा जबकि तुम्हर के हालत में उससे गुर्बत ना किया हो तो तलाक दे। तो ये तीन तरह की तलाक़े जो आपको बताया, तलाक़े आसर, तलाक़े हसन और तलाक़े बिदात है। ये अच्छी तरीके से आप तीनों याद रख लेना, और इसमें सबसे अच्छा जो है ना वो तलाक़े आसर है। कभी भी जरूरत पेश है इसको याद रख लेना कि तोहर इन पाती की हालत में जिसमें औरत से कुर्बत ना की एक तलाक दे दे, बाकी आप खामोश हो जाए। अब दोबारा लफ्ज तलाक अपनी जबान से ना लाए तो जाकर के आपके लिए गुंजाइश रहेगी। ये तो आपने समझ लिया, तो तलाक की ये तीन सूरतें हो गई। अब आपको एक एक बात और बताता हूँ। एक होता है तलाक रजई, एक होता तलाक बाइन, एक होता तलाक मुअद्दसा। ये तीन सूरतें और हैं तलाक की। तलाक रजई देते हैं, जैसा कि कुरान अजीम में है, ये सूरह बकरा है, सूरह बकरा में, और सूरह बकरा की आयत नंबर है 229, इसमें इसका तस्करा मौजूद है तलाक रजई का। अल्लाह पाक ने फरमाया, मैं पढ़ करके बता रहा हूँ, अत्तलाक मर्रतान फइंसाकुम बिमअरूफ अव तस्रीहुन बिइहसान, कि तलाक रजई दो मर्तबा है, यानी अगर एक मर्तबा या दो मर्तबा तलाक दिया लफ्ज तलाक से, लफ्ज सनी से मर्द ने बीवी को, एक मर्तबा दो मर्तबा, मतलब इस तरह कहा कि तुझे तलाक है, तुझे तलाक के दो मर्तबा तक कहा, ये तलाक रजई है। रजई का माने होता है कि उस औरत की जो इद्दत है, तीर माहवारी तीर है, उसके अंदर अंदर आप बगैर निकाह के औरत को लौटा सकते हैं। जैसे कि मैं पहले मैंने बता दिया, उसको आप जबान से कहते हैं कि मैंने लौटा दिया जब तक की इज्जत ना गुजरी हो, या उसको अपने घर ले और मियां बीवी की जमा मिलाते हुए उसके साथ कर ले, तो ये तलाक रजई कहते हैं। तो ये दो तलाक तक होता है, एक मर्तबा अगर कहें तभी तलाक रजई है, यानी औरत को इज्जत के अंदर अंदर अपने निकाह में लौटाने का, बगैर निकाह किए हुए लौटाने का इख्तियार है। दो मर्तबा अगर लफ्ज तलाक बोला है तब भी उसको लौटाने का इख्तियार है, इसको तलाक रजई कहते हैं। तो अल्लाह पाक ने फरमाया अब तलाक मर्रतान, तलाक रजई दो मर्तबा होती है, दो मर्तबा है। अब दो मर्तबा अगर तलाक दे दिया शोहर ने तो अब उसको इख्तियार है, कई मिसाकुम बिमअरूफ, चाहे तो उसको रोक ले भलाई के साथ में, यानी उससे रजात कर ले, लौटा ले उसको अपने निकाह में, और कह दे मैंने अपनी बीवी को लौटा लिया, या अपनी बीवी के साथ कुर्बत कर ले, या बीवी को जवाब मिलाते वो कर ले, तो वो औरत उसके निकाह में आ गई। लेकिन ये बात फिर याद रख लेना कि अगर दो तलाक दे दिया और उसके बाद औरत की इज्जत गुजरने ना पाई थी, आपने लौटा लिया, तो आपकी बीवी बदस्तूर है, लेकिन अब आप सिर्फ एक तलाक के मालिक है। अब कभी भी अगर एक तलाक बोल दिया, दो पहले दे चुके थे, एक अगर फिर बोल दिया तो तीन तलाक हो गई, तो औरत हो गई मुग़ल्लज़ा, यानी फौरन आपके निकाह से निकल जाएगी। अब उसको आप लौटा नहीं सकते हैं, न बगैर अदालत के उससे निकाह कर सकते हैं। तो इस वजह से फरमाया कि तलाक रजई दो मर्तबा है, फइंसाकुम बिमअरूफ, या तो भलाई के साथ उसको रोक लेगा, रोक ले उससे रजात कर ले, और तस्रीहुन बिइहसान, या भलाई के साथ उसको छोड़ दे। यानी अब दो ऑप्शन बचता है, अगर किसी ने अपनी बीवी को एक मर्तबा या दो मर्तबा लफ्ज़े सलीम से दो मर्तबा तलाक बोल दिया, उसके लिए दो सूरत है। या तो ये सूरत यह है कि अभी औरत की इद्दत ना गुजरे, वो इद्दत गुजरने से पहले पहले तीन हैज से पहले पहले उसको लौटा ले, तो ये हुआ कि पहले साफी बेमाहूफ ही भलाई के साथ उसको रोक लिया, उसको लौटा दिया बगैर निकाह पढ़ाए इद्दत के अंदर अंदर। दूसरी सूरत यह है, दूसरा ऑप्शन यह है कि अगर उसको नहीं रखना चाहता है तो दो मर्तबा बोल दिया तो कोई बात नहीं, उसको छोड़ दे, यहाँ तक कि उसकी इज्जत गुजर जाए, और जैसे इज्जत गुजर जाएगी वो औरत बायना हो जाएगी, यानी खुद ब खुद इसके निकाह से निकल जाएगी। समझ रहे ना, ये दो ऑप्शन है तलाक़े रजई हुई। अच्छा, खुद ब खुद निकल गई, तीन पीरियड उसके हैज के गुजर चुके और मर्द ने उसको लौटाया नहीं, यहाँ तक कि तीन जब हैज गुजर चुके तो औरत निकल गई निकाह से। अब अगर दोबारा उसको निकाह में जाना चाहता है तो क्या हुक्म है, तो मैंने वही बताया आपको कि आप दोबारा उसको अपने पास रखना चाहता है तो नए महर के साथ नया निकाह कर ले, बस नए महर के साथ में नया निकाह कर ले, और उससे हडाला वगैरह करना नहीं है, क्योंकि दो ही तलाक दिया था या एक ही तलाक दिया था तो ये उसके लिए शरीयत ने आसानी रखी है। लेकिन अगर तीन बोल दिया तो आप समझ लें कि तीन कहने के बाद
फिर निकाह में जाने का कोई मतलब वो गुंजाइश नहीं है जब तक कि वो औरत हलाला ना कर ले। तो ये तो सूरत हाल बताई। फिर आगे फरमाया वला यहिल्लु लकुम अन ताखुज़ु मिम्मा आतैतुमुहुन्न शैया, और ऐ शौहरों तुम्हारे लिए हलाल नहीं है तो तुम लोग उसमें से जो कुछ तुमने औरतों को दिया है। फरमाया कि जो मर्द ने महर दिया औरत को, अब ये नहीं कि तलाक दे दे उसको लौटाए, महर को वापस मांगे, ऐसा करना मर्द के लिए बेहतर नहीं है। इल्ला यखाफा अल्लाह युतीमा हुदूदल्लाह, तो फरमाया कि मगर जबकि दोनों को अंदेशा हो कि अल्लाह की हुदूद को कायम ना कर सकेंगे, यानी एक दूसरे के हुकूक को अदा ना कर सकेंगे। फैन खिफ्तुम अल्लाह युतीमा हुदूदल्लाह फला जुनाह अलैमा फीम तरद्दी तिल्का फला तअअल्लुहा। फिर ये आगे जो आयत कुरान है जो दूसरे मसाइल है। अब मैं आपको दूसरी बात अर्ज करना चाहता हूँ कि ये आपने जान लिया तलाक रजाई, ठीक है ना, ये है जिसमें मर्द को एक मर्तबा दो मर्तबा तलाक दिया है तो अपनी बीवी को इद्दत के अंदर लौटाने के इख्तियार होता है, ये तलाक रजाई कहा जाता है। दूसरी सूरत है तलाक बाइन की। तलाक बाइन की कई सूरतें होती है, तलाक बाइन की कई सूरतें होती है। अच्छा एक बात और याद रख ले कि तलाक जो होता है ना, तलाक के लिए जो अल्फाज है वो एक सरी होता है एक किनाया होता है। सरी किनाया का मतलब आप ही समझ लें कि जो लफ्ज ऐसा हो जिससे तलाक का माना समझा जाता हो, किसी भी जबान का हो, जो उर्फ आम में जिससे लोग तलाक का माना समझते हैं वो लफ्ज सरी है तलाक के लिए। जैसे कि किसी ने अपने बीवी से कहा मैंने तुझे तलाक दिया, अब ऐसा आम लफ्ज हर कोई जानता है, जाहिल से जाहिल आदमी जानता है कि लफ्ज तलाक जो बीवी को छोड़ने के लिए होता है, निकाह से जुदा करने के लिए आता है ना, तो ये लफ्ज क्या है सरी है। इसी तरीके से अगर किसी ने कहा उर्दू जबान में कि मैंने अपनी बीवी को छोड़ दिया, मैंने अपनी बीवी को छोड़ दिया, अवाम क्या समझेंगे, अवाम यही समझेंगे कि इसने अपनी बीवी को तलाक दे दिया है, तो ये लफ्ज सरी है। तो अब देखें कि लफ्ज सरी से लफ्ज सरी की जो लफ्ज तलाक के लिए बोला जाता हो और तलाक ही से उनका माना उससे समझा जाता हो, तलाक मुराद होता हो, उसको लफ्ज सरी कहते हैं। अगर लफ्ज सरी से अपनी बीवी को तलाक दिया एक या दो तलाक, ये तलाक रजाई बनेगी जिसमें इद्दत के अंदर लौटाने का इख्तियार होगा। और दूसरी सूरत यह होती है तलाक बाइन की। तलाक बाइन की सूरत होती है कि लफ्ज सरी नहीं होता है बल्कि किनाया होता है। अच्छा एक मसला और यहाँ पर अर्ज कर दूं कि लफ्ज सरी से लफ्ज सरी कहते हैं कि जो तलाक के लिए जो लफ्ज हो और जिस लफ्ज से तलाक का माना मुराद समझा जाता हो उसको लफ्ज सरी कहते हैं। जैसे उर्दू में कि मैंने बीवी को छोड़ दिया ये लफ्ज है, और मैंने तलाक दे दिया ये लफ्ज है। तो इस लफ्ज से अगर लफ्ज सरी से ऐसी औरत को तलाक दिया, लफ्ज सरी से ऐसी औरत को एक तलाक दिया जिस औरत से फुर्बत नहीं करी है, जिससे सहमत नहीं की है, तो ये बात याद रखना कि तलाक रजाई नहीं पड़ेगी, तलाक बाइन पड़ जाएगी। और तलाक बाइन उसको कहते हैं कि औरत फौरन निकाह से जुदा हो जाएगी, उसको लौटाने का इख्तियार नहीं रहेगा। उसकी मिसाल मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि बाज अवकात हमारे माशरे में ये भी होता है कि दूल्हा दुल्हन की शादी होती है, अभी शादी ही और दूल्हा ने दुल्हन से मुलाकात ही ना की, शादी ही रुख्सत ना हुई, शादी तो हो गई निकाह हो गया रुख्सत ना हुई, और कोई ऐसी बात पैदा हुई तलाक की नौबत आ गई, कोई ऐसी बात पैदा हुई कि तलाक की नौबत आ गई। और होता ऐसा भी बाज़ों का होता है यहाँ तक की रुख्सत नहीं होती है और तलाक की नौबत आ जाती है, तो शोहर ने अपनी बीवी को कहा कि तुझे एक तलाक, या मैंने अपनी बीवी को तलाक दिया। किस बीवी को रहा है, जिस बीवी से अभी शोहर ने मुलाकात ना की, निकाह हो चुका मुलाकात ना की है, अभी उससे कुर्बत ना की है, और अभी उसकी रुख्सती भी ना हुई, शोहर ने मुलाकात भी ना की, और मुलाकात किए बगैर शोहर ने अपनी बीवी को क्या कहा, लफ्ज सरी से तुझे तलाक है, या मैंने अपनी बीवी को तलाक दिया, या उसका नाम लेते हुए फलाने औरत को मैंने तलाक दे दिया, लफ्ज सरी से कहा। अब जिस औरत से कुर्बत ना की हो,
उसको अगर एक मर्तबा लफ्ज़ सही से तलाक दिया, ये तलाक रुबाई नहीं कहलाएगी, ये तलाक बाइनर कहलाएगी। ऐसी औरत फौरन उसके निकाह से निकल जाएगी। अब लौटाने के क्या नहीं देगा, ये मसला बड़ा अहम है, आप इसको समझे। मैं बार बार रिपीट करके बता रहा हूँ कि देखो औरतें दो तरह की होती हैं। एक औरत वो है कि जिसके साथ मर्द ने कुर्बत करी है, कुर्बत माने सोबत करी है, ठीक है ना। एक औरत वो है, एक औरत वो है कि निकाह तो हुआ लेकिन अभी कुर्बत नहीं की। अब शोहर जो है वो अपनी बीवी को तलाक देना चाहता है, लेकिन उसकी बीवी ऐसी है जिससे कुर्बत कर चुका है। अब अगर एक मर्तबा उसने कहा लगने सभी से कि मैंने अपनी बीवी को तलाक दिया उस औरत को जिससे कुर्बत कर चुका है, तो ये तलाक रजाई है। एक तलाक रही पड़ गई, इसका हुक्म ये है कि इद्दत के अंदर अंदर वो शोहर अपनी बीवी को लौटा सकता है, ठीक है ना। अभी उसके निकाह से नहीं निकली, जब तक की इद्दत नहीं गुजर जाएगी, वो औरत जिससे कुर्बत करनी हो, जिसको एक तलाक रही दे दिया हो या दो तलाक रही दे दिया हो, तो वो औरत अभी उसके निकाह में है। हाँ, जब तक की उसकी इज्जत ना गुजर जाए वो निकाह से नहीं निकलेगी, उससे रजाक कर सकता है, ये उस औरत के लिए जिससे कुर्बत करी है। लेकिन अगर एक औरत ऐसी है कि शोहर ने निकाह तो कर लिया है लेकिन अगर उससे कुर्बत नहीं की, निकाह तो कर लिया है लेकिन अगर कुर्बत नहीं की है, अब उस शोहर ने लफ्ज़े सही से कहा मैंने अपनी बीवी को छोड़ दिया या मैंने अपनी बीवी को तलाक दे दिया, ये अगर कहा शोहर ने उस औरत को कहा जिससे कुर्बत नहीं की, तो ये तलाक रजई नहीं है बल्कि ये तलाक बाइन है। वो औरत फौरन उसके निकाह से निकल जाएगी, ये नहीं जब भी उसकी इज्जत जब तक बचेगी नहीं उससे रजाक कर सकते हैं, लौटा सकते हैं, ऐसा नहीं हो सकता। इसमें ये मतलब समझे, जिस औरत से कुर्बत नहीं की है उसको एक तलाक रजई दी तो ये तलाक बाइन कहलाती है। इसका मतलब ये होता है कि वो औरत फौरन निकाह से निकल गई, उसको इद्दत के अंदर लौटा नहीं सकता है। अब अगर उस औरत को वापस अपने निकाह में लाना चाहता है तो उससे निकाह पढ़ाए नए महर के साथ में उससे नया निकाह पढ़ाए तो उसकी बीवी बन जाएगी। ये तलाक बाइन की सूरत में बता रहा हूँ कि जिस औरत से कुर्बत ना किया लफ्ज़े सही से उसको शोहर ने एक तलाक दे दिया, वो औरत हो गई बाइन, यानी फौरन निकाह से निकल जाएगी निकाह से। और क्या कहते हैं, अब उसको शोहर निकाह में जाना चाहता है तो बगैर निकाह पढ़ाए उसको अपने साथ इस्तेमाल नहीं कर सकता है, ना अपने कुर्बत में रख सकता है, बल्कि उसको उससे नया निकाह पढ़ाना पड़ेगा। ये तलाक बाइन का हुक्म है। इसी तरीके से एक होता तलाक मुअज्जज़ा। तलाक मुअज्जज़ा का मतलब होता है कि शोहर ने तीन तलाक दे दिया, अब चार तीन तलाक एक साथ दिया हो या अलग अलग दिया हो, तीन तलाक अगर दे दिया शोहर ने, चाहे अलग अलग दिया, मतलब कहा कि तुझे तलाक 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 किस तरह कह दिया, ये तलाक मुअज्जज़ा हो गई। या है कि आज उसने एक तलाक दी, दो चार दस दिन बाद फिर एक तलाक दी, फिर 15 दिन बाद एक तलाक दी, दस दिन की तीन तलाक औरत को पड़ गई, चाहे इकट्ठे पड़ी हो या अलग अलग दी हो। तो अब जिस औरत को तीन तलाक दी जा चुकी है वो औरत हो गई मुअज्जज़ा। मुअज्जज़ा माने वो औरत उसके निकाह से फौरन निकल जाएगी जैसे ही उस पर तीन तलाक पड़ेगी। अब उस औरत से निकाह करना चाहता है तो बगैर हवालत में वो उससे निकाह नहीं कर सकता। ये मसला आप याद रखते, ये तीन सूरत बनी ना, एक तलाक रही, एक तलाक या दो तलाक लफ्ज़े सही से शोहर ने अगर बीवी को दिया है तो इद्दत के अंदर लौटा सकता है, ये तलाक रही है बगैर निकाह पढ़ाए, और इद्दत गुजरने के बाद निकाह पढ़ाने की जरूरत पेश आएगी, ये तलाक रही है। दूसरी तलाक बाइन है, तलाक बाइन के और भी सूरतें में अर्ज कर रहा हूँ आगे चलकर। तलाक बाइन दूसरी है, तलाक बाइन ये है कि औरत फौरन निकाह से निकल जाती है, औरत फौरन निकाह से निकल जाती है, लेकिन अगर फिर उसको अपनी बीवी बनाना चाहता है तो नए महर से नया निकाह कर लेगा, उसकी बीवी बन जाएगी। उसकी सूरत वही है कि जिस औरत से कुर्बत ना किया हो उस औरत को एक तलाक दे दिया, वो फौरन निकाह से निकल गई, अब चाहे तो फौरन ही दो गवाहों की मौजूदगी में नया निकाह पढ़ा दे, उसकी बीवी है, इसमें लौटा नहीं सकता बगैर निकाह पढ़ाए, ठीक है ना। ये तलाक बाइन है। तीसरी सूरत बता तलाक मुअज्जज़ा की, जिसमें औरत को तीन तलाक दिया हो, तीन तलाक चाहे तो क्या कहते हैं कि एक साथ दे दे या अलग अलग दे दे, तीन तलाक अगर औरत पर डाल दिया
اب وہ عورت اس کے نکاح سے نکل گئی بغیر حلالہ کیے ہوئے، وہ عورت اس کے نکاح میں نہیں آ سکتی ہے، اس کو طلاق مغلظہ کہا جاتا ہے۔ یہ تین چیزیں آپ نے سمجھ لی اچھی طرح، مجھے امید ہے کہ آپ سمجھ چکے ہوں گے۔ اب میں ایک بات اور عرض کرتا ہوں جس کو جاننا آپ کو بہت ضروری ہے، جو میں بات کہنے جا رہا ہوں۔ یہ تو صریح لفظ کی بات ہے، طلاق کے جو الفاظ ہیں نا وہ دو طرح کے ہوتے ہیں، ایک لفظ صریح سے طلاق دی جاتی ہے، اور لفظ صریح کا معنی ہم نے بتایا کہ وہ لفظ جس لفظ سے طلاق مراد دیا جاتا ہو، جیسے کہ طلاق دینا، تو طلاق والی ہے، تجھے طلاق دیا، تجھے چھوڑ دیا، یہ ایسا لفظ ہے جس سے عرف عام میں طلاق مراد ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں لفظ صریح، یعنی یہ طلاق کے لیے واضح لفظ ہے، یہ طلاق کے لیے واضح لفظ ہے۔ دوسری صورت یہ ہے طلاق کے کنایا، الفاظ کنایا سے بھی طلاق دی جاتی ہے، یعنی ایسے الفاظ سے بھی طلاق ہو جاتی ہے کہ جو الفاظ طلاق کے لیے نہیں ہے، جو الفاظ کی طلاق کے لیے نہیں ہے، ایسے الفاظ سے بھی شوہر اگر طلاق دے گا تو طلاق واقع ہو جائے گی، وہ میں اس کی صورت بتا رہا ہوں۔ یہ چیزیں آپ کو زیادہ یاد رکھنے کی ضرورت ہے جو میں اب بتانے جا رہا ہوں، کیونکہ یہ بعض اوقات انسان جب غصے میں ہوتا ہے نا ایسے الفاظ استعمال کرتا ہے، اور بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ طلاق واقع ہو جاتی ہے اور اس کو مسئلہ معلوم نہ ہونے کو جاتے یہ سمجھتا کہ میری بیوی ہے، حالانکہ اس کی بیوی اس کے نکاح سے نکل چکی ہوتی ہے۔ اب میں آپ کو اس کی مثال بتا رہا ہوں۔ سب سے پہلے آسان انداز میں طلاق کنایا، کنایا کہتے ہیں کہ ایسے لفظ سے عورت کو طلاق دے جو لفظ طلاق کے لیے خاص نہیں ہے لیکن اس سے طلاق مراد ہوتا ہے۔ جیسے کہ مثال کے طور پر آپ یہ سمجھ لیں کہ میاں بیوی میں لڑائی ہو رہی تھی، اب لڑائی ہو رہی تھی، بعض اوقات عورتیں طلاق مانگتی ہیں نا، بعض اوقات عورتیں کیا کرتی ہیں طلاق مانگتی ہیں، کہتے ہیں تو ہمیں طلاق دے دو، پھر بات نہیں رہوں گا، نہیں رہنا چاہتے ہیں، شوہر کہتا ہے کہ نہیں دوں گا طلاق، بیوی کہتے ہیں کہ طلاق دے دیں، بار بار مطالبہ تکرار ہوتی ہے۔ حالانکہ حدیث پاک میں ہے کہ جو عورت اپنے شوہر سے بغیر کسی عذر کے طلاق کا مطالبہ کرے اس پر جنت کی خوشبو حرام ہے۔ یہ جا کر اپنی عورتوں کو سنا دے رہے ہیں حدیث پاک، حضور کی حدیث ہے، یہ جا کر سنا دینا کہ جو عورت اپنے شوہر سے بغیر کسی عذر کے طلاق کا مطالبہ کرے تو جنت تو کیا، جنت کی خوشبو اس عورت پر حرام ہو جائے گی، اتنا سخت ترین حکم ہے۔ اب میں آپ کو یاد کر رہا ہوں کہ طلاق کے تنایا الفاظ سے جو طلاق دی جاتی ہے جس میں عورت نکاح سے نکل جاتی ہے اس کی صورت میں بتا رہا ہوں، اور یہ بہت اہم بات میں عرض کرنے جا رہا ہوں، یہ کثرت کے ساتھ ہمارے معاشرے میں ہوتا ہے لیکن لوگ سمجھ نہیں پاتے ہیں کہ اس سے بھی طلاق ہو جاتی ہے۔ مثال طور پر عورت اور مرد کے درمیان لگڑا جھگڑا لڑائی چل رہا تھا، ہوتا رہتا ہے، اور طلاق مانگ رہی ہے، مجھے طلاق دے، ہم تیرے ساتھ نہیں رہنا چاہتے، شوہر کام بات نہیں دے گا تیرا، پھر عورت بار بار مطالبہ کر رہی ہے، طلاق کا ذکر ہو رہا ہے، یا شوہر کہہ رہا ہے کہ تو زیادہ زبان چلائے گی نا تجھے طلاق دے دوں گا، چھوڑ دوں گا تجھے، ہوتا شوہر ایسے کہتے ڈراتے دھمکاتے ہیں، زیادہ اگر بولی گی طلاق دے دوں گا، اپنی حد نہیں جائے گی، عورت بعض اوقات مانگتی ہے طلاق، بعض اوقات شوہر کہتا ہے طلاق دے دوں گا۔ یہ طلاق کا ذکر چلتا تھا، طلاق کا ذکر چل جاتا، عورت طلاق کا مطالبہ کر رہی تھی یا شوہر کہہ رہا تھا کہ میں تجھے طلاق دے دوں گا، اتنے میں کیا ہوا کہ غصے کی حالت میں شوہر نے کہا نکل جا میرے گھر سے، یہ لفظ کہا نکل جا، اس پر غور کرنا ہے، نکل جا یہ لفظ طلاق کے لیے خاص نہیں ہے، یہ صریح نہیں ہے، لیکن طلاق کا ذکر چل رہا تھا، طلاق کی بات ہو رہی تھی، اور غصہ کا حال تھا، غضب کی حالت تھی، اور عورت یا طلاق مانگ رہی تھی یا شوہر کہہ رہا تھا میں طلاق دے دوں گا، اتنے میں غصے کی حالت میں شوہر نے کہا نکل جا میرے گھر سے، اتنا کہہ دیا، اب حکم یہ ہے کہ وہ عورت اس کی نکاح سے نکل جائے گی، بائنا اس کو کہتے ہیں طلاق بائنا، فوراً اس کی نکاح سے نکل جائے گی۔ یہ مسئلہ آپ یاد رکھیں، یہ تو میں خالی ایک لفظ بتا دیا، میں بتا رہا ہوں طلاق کے جو تنایا الفاظ سے طلاق ہوتی بے شمار الفاظ ہیں، اس کے لیے بے شمار الفاظ ہیں، اس کے لیے جو طلاق تنایا تو وہ عورت اس میں اب مرد کو لوٹانے کی بھی اختیار نہیں ہے، اگر کس طرح بول دیا نا، جیسے عورت مطالبہ کرے گی مجھے طلاق دے، شوہر کہہ رہا تھا نہیں دوں گا، اس طرح بات چل رہی تھی طلاق کی، یہاں تک کہ شوہر نے کہتا جا نکل جا میرے گھر سے، جیسے اس نے کہا جا نکل جانا تو عورت چاہے نکلے نہ نکلے گھر سے، اس کی نکاح سے فوراً نکل جائے گی، اس کی نکاح سے فوراً نکل جائے گی، اب وہ عورت اس کی بیوی نہیں رہے گی، نہ وہ شوہر اپنی اس بیوی سے جو پہلی بیوی تھی اب اس سے قربت نہیں کر سکتا ہے،
शराब पड़ गई, बायना हो गई, निकाह में उतर गई। अब उसको अगर उसके साथ रहना चाहता है तो नया मुहर से नया निकाह उससे करना पड़ेगा, तब जाकर के उसके साथ जिंदगी गुजार सकता है। एक सूरत यह है। इसी तरीके से कनाया अल्फाज से जब दूसरी सूरत होती है तलाक देने की, कि बाजों का शोहर गुस्से की हालत में होता है, गुस्से की हालत में होता है। अब गुस्से की हालत में हुआ और गुस्से में लेकर चल मेरे घर खा लेकर मतलब कनाया है, कनाया है, तलाक की खात नहीं है, चल मेरा घर खा लेकर गुस्से की हालत में कह दिया। अगर तो तलाक का जिक्र नहीं चल रहा था, लेकिन गुस्से की हालत में शोहर ने कहा मेरा घर खा लेकर, और दिल में नीयत क्या की थी, दिल में नीयत ये थी मैं उसको तलाक दे रहा हूँ, छोड़ दे रहा हूँ। दिल में नीयत ये थी शोहर की मैं उसको छोड़ रहा हूँ। छोड़ने की नीयत से तलाक लफ्ज नहीं कहा, तलाक का लफ्ज उसने इस्तेमाल नहीं किया, छोड़ने का भी इस्तेमाल नहीं किया, यही कहा कि मेरा घर खाली कर दे। और दिल में नीयत क्या है कि मैं उसको तलाक दे रहा हूँ। अगर इस तरीके से, अगर इस तरीके से गुस्से की हालत में शोहर ने कहा और दिल में नीयत यह है कि मैं तलाक दे रहा हूँ, अगर चाहे अल्फाज तलाक के नहीं हुई, ये कह रहा मेरा घर खाली कर दे, मेरे घर से निकल जा और तुझे मैंने आजाद कर दिया, इस तरह अल्फाज कहे, तो ऐसी सूरत में औरत को तलाक बायना पड़ जाएगी। तलाक बायना का मतलब होता है कि वो औरत उसके निकाह से फौरन निकल जाएगी, उसकी बीवी नहीं रहेगी। समझ रहे ना ये मसाइल। अभी जब आप सवाल जवाब का सेशन होगा, अगर आप इसको याद रखें, बात खत्म करने वाला हो, तो आपको अगर समझ में ना आए आप पूछ लेना ताकि अच्छी तरीके से समझ जाए। तो ये कनाया के अल्फाज, गुस्से में शोहर क्या क्या बोलता है, तलाक का जिक्र होता है, तलाक का बात तकरार होती है, मियां बीवी में तलाक दे दूंगा, कैसे दे देगा तलाक, बाद में औरत दे दे तलाक दे दे, ऐसी सूरत में मर्द बोल देता है चल भाग जा अपने घर निकल जा, मेरा घर खाली कर दे, खड़ी हो जा, पर्दा कर ले, ये सब तलाक के अल्फाज है। जा मैंने तुझे आजाद कर दिया, घर छोड़कर चली जा, ये कनाया के अल्फाज है। अगर तलाक के जिक्र के वक्त ये अल्फाज कहे इनमें से कोई भी, तो वो औरत उसके निकाह से निकल जाएगी। अगर ये मसला मालूम ना रहा और तलाक का जिक्र चल रहा था, औरत तलाक का मुतालबा कर रही थी और शोहर ने कह दिया मेरे घर से निकल जा, ठीक है ना, तो तलाक वाकई हो गई। अब मसला पता नहीं है, उसकी बीवी निकाह से निकल गई, अब मसला पता ही नहीं इसको, और पता ना होना कोई शरीयत में उज़्र नहीं है। अब उसको अपनी बीवी बना के रखता है, और जबकि उसकी बीवी है नहीं, निकाह से निकल चुकी है। अब उसको अपनी बीवी बना के रखता है, उसके साथ कुर्बत करता रहता है, बच्चे पैदा हो गए तो क्या पैदा होंगे, अब क्या होगा उसके साथ, खालिद हराम कारी होके, खालिद जिना होके, और क्या होगा। तो तलाक के मसाइल ना मालूम होने की वजह से ये सारी खराबियां जन्म लेती हैं, जो जनाकारी भी होती है, बदकारी भी होती है, बच्चे भी हलाल ही नहीं पैदा होते हैं, ये सारी खराबियां तलाक के मसाइल मालूम ना होने की वजह से है। आज नौजवानों को सबसे ज्यादा जरूरत है कि निकाह बाद में करे, तलाक के मसाइल पहले सीखे, बल्कि बीवी के हुकूक क्या है पहले सीखे, पहले तलाक के मसाइल सीख ले, तब जाकर के निकाह करिए, जरूरी है। लेकिन चूंकि किसी को पढ़े कहा, शादी करने का शौक तो हर एक को लगा है, हर एक चाहता है निकाह करे, निकाह करे, और मसाइल सीखने के किसी को फुर्सत नहीं कि वो और उलमाए किराम की बारगाह में बैठ करके सीख ले। ये तो अल्लाह पाक का करम है, अल्लाह पाक ने आपको तौफीक दी, आप ये सारे अहम मसाइल सीख रहे हैं। वरना बताओ अगर ये महफिल में ना आते, आज जो मसाइल सीखा, मुझे उम्मीद है शायद आपको ये मसाइल पहले पता ना रहे हो, तलाक के नहीं पता होता, चूंकि ये मसाइल आम नहीं है, आवाम को नहीं पता होता, ये खाली अहले इल्म को पता होता। आपने इसी महफिल अटेंड की, शिरकत की, तो आज मालूम पड़ा ना। अब आप कभी भी गुस्से की हालत में जब अल्फाज इस्तेमाल ऐसा हरगिज नहीं करेंगे कि जो कह देते हैं हमारी बीवी निकाह से निकल, एहतियात करेंगे। तलाक का जिक्र हो उस वक्त ऐसा लफ्ज हरगिज न निकाले जबान से जिससे कोई ऐसा ना हो हमारी औरत निकाह से निकल जाए। चूंकि कनाया के अल्फाज में दो चार वक्त मैं अल्फाज सुना देता हूँ, जो कनाया के अल्फाज है, जो गुस्सा की हालत में या तलाक का जिक्र चल रहा हो, मुज़ाकरे तलाक के वक्त अगर शोहर ने इन अल्फाज को बोल दिया तो उसकी औरत उसके निकाह से निकल जाएगी। उसकी मिसाल हमारे उलमा ने बाकायदा पूरी तफसील के साथ लिखा है, वो समझो कि तकरीबन इस किताब में जो हमारे पास है बारह शरीफ, इसमें 121 लफ्ज लिखा हुआ है, 121 ऐसे लफ्ज है जो गुस्सा की हालत में और नियत करके तलाक की या तलाक का जिक्र चल रहा था, अगर इनमें से कोई भी बोल देगा शोहर उसके निकाह से फौरन निकल जाएगी, अब उसकी बीवी नहीं रहेगी। अब चंद एक बता देता हूँ, जैसे निकाल कर पर नंबर एक जा, जा कह दिया औरत को, ये कब,
ये आम सूरत में नहीं कि घर को बैठे जा बाहर निकल जाए, ऐसे नहीं। दो सूरत है, या तो जा कहा तलाक की नियत हो, एक सूरत भी है, गुस्सा का हाल हो और नियत तलाक की हो। दूसरा है कि तलाक का जिक्र चल रहा था, तलाक की बात चल रही थी, तब अगर कहेगा जा, इतना कह दिया उसकी औरत निकाह से निकल जाएगी। खाली जा कह दिया ना, उसकी औरत निकाह से निकल जाएगी। लेकिन ये कब, उसकी दो सूरत याद रखना। आम हालतों में नहीं यार, कि आम हालतों में जा कह दे तो औरत निकाह से निकल जाएगी, गलत फहमी नहीं है, मैं समझ रहा। आम हालतों में तो अल्लाह तो शोहर को कहता है कि जा घर चलेगा, मैं चलेगा बाजार चलेगा, बच्चों को लेकर स्कूल लेकर चलेगा, उस रूम में चलेगा। आम हालतों में नहीं, उसके लिए दो सूरत है। तलाक कनाया से जो तलाक वाक होती है उसके लिए दो सूरत है। एक तो ये है कि तलाक का जिक्र चल रहा था, ऐसी सूरत में वो कनाया अल्फाज इस्तेमाल किया तो तलाक हो जाएगी। दूसरी सूरत है कि गुस्से के हालत में वो अल्फाज इस्तेमाल किया और तलाक की नियत थी, तलाक की नियत थी और गुस्से की हालत में इस्तेमाल किया। ये अल्फाज जा निकल है ना, खड़ी हो पर्दा कर, ये जो कनाया अल्फाज है, तो भी तलाक के बायना हो जाएगी, वो औरत उसके निकाह से निकल जाएगी। और उसका हुक्म ये है कि अगर इस तरह औरत निकाह से निकल गई, बायना तलाक वाकई हो गई, अब उसके लिए जो है ना नए मतलब वो हलाला की जरूरत नहीं है, नए महल के साथ नया निकाह करने की जरूरत है। फौरन ही नया निकाह कर सकता है, उसके लिए कोई इज्जत वगैरह भी गुजारने की जरूरत नहीं है। नया निकाह के जरिए से वो औरत उसके निकाह में आ सकती है। अब मैं चंद अल्फाज जो तलाक मतलब अल्फाज कनाया के हैं वो मैं आपको अर्ज कर देता हूँ, ताकि आप जान लें कि इन दर्जों से गुस्सा की हालत में तलाक की नियत किया या तलाक का जिक्र चल रहा था उस सूरत में अगर हमने तलाक बोला तो औरत निकाह से निकल जाएगी, वो चंद अल्फाज में आपको बता दे रहा हूँ। मिसाल के तौर पर जा निकल चल रवाना हो और खड़ी हो पर्दा कर दुपट्टा और नकाब डाल हट सरफ जगह छोड़ घर खाली कर दूर हो चल दूर ऐ खाली ऐ बली ऐ जुदा तू जुदा है तू मुझसे जुदा है मैंने तुझे बेकैद किया मैंने तुझसे जुदाई इख्तियार कर ली अपना रास्ता ना अपनी राह ले अपना मुंह काला कर चलती बल चलती रह जरा दफा हो जा तशरीफ ले जा गठरी बांध ऐ बेला का मैंने तुझे आजाद किया मैंने निकाह फस्ख किया हर हाल मुझ पर हराम है। इस तरीके से ये जो अल्फाज बहुत सारे हैं, तो ये सारे अल्फाज जो है ना जो मैंने आपको बनाया इसके अलावा भी है, ये सारे अल्फाज कनाया के हैं। इन अल्फाज से उस सूरत में तलाक होगी जबकि जबकि शोहर ने नियत की हो तलाक की या एक ही तलाक का जिक्र चल रहा था और ये अल्फाज अगर कह दिया तो फिर तलाक के बाय उस पर औरत पर फल जाएगी, वो औरत उसके निकाह से निकल जाएगी। अब मुझे उम्मीद है ये जो अहम मसाइल थे वो आप समझ चुके होंगे। मैं मुख्तसर में रिपीट कर देता हूँ। तो गोया कि तलाक की एक तो दो सूरत हुई, तलाक के रजई और तलाक के बायना। तलाक के रजई में जो अल्फाज सरीह के साथ में जो तलाक के लिए अल्फाज बोले जाते हैं, अगर एक या दो तलाक दी उसको तलाक के रजई कहते हैं और उसमें इद्दत के अंदर बगैर निकाह पाए औरत को लौटा सकता है और इद्दत गुजर चुकी रजात ना की तो इद्दत गुजरने के बाद औरत उसके निकाह से निकल जाएगी। अब उसको अपनी बीवी बनाया चाहता है तो नए महल से नया निकाह पढ़ाएगा उसकी बीवी बन जाएगी, निकाह हो जाएगा। ये तलाक रजई है। दूसरी सूरत तलाक बायना की है और तलाक बायना की सूरत यह है कि अल्फाज किनाया से तलाक की नियत करके उसको तलाक दिया तो तलाक वाकई हो जाएगी, वो औरत उसके निकाह से निकल जाएगी। या एक ही वो औरत जिससे कुर्बत नहीं करी है लफ्ज़े सरी से उसको एक तलाक दी तो औरत तलाक के बाना उसको पड़ जाएगी, उससे कोई रात नहीं हो सकती है और वो औरत निकाह से निकल जाएगी। ये तलाक के बाना है। और तीसरी सूरत जो है ना वो तलाक के मुकद्दसा की है, वो ये है कि तीन तलाक औरत को दे, चाहे तो एक साल दे दे या अलग दे दे अलग अलग दे दे। अगर तीन तलाक औरत को पड़ गई तो अब आप समझ लेना वो औरत उसके निकाह से निकल गई और अब बगैर हलालत किए उसके साथ निकाह मतलब कुर्बत करना जायज नहीं हो सकता है। अब ये खैर आज वक्त पूरा हुआ, ये जो अहम अहम बातें थी हमने आपको बता दिया। अब अगला जो दर्स आखिरी इंशाल्लाह दर्स देंगे, तीन दर्स तो हो गया है तलाक के बारे में। अगला जो दर्स है वो है तलाक सलासा, जो आज पूरी हिंदुस्तान में कोहराम मचा है ना, एक मजलिस की तीन तलाक नहीं होती है।
ये लोग शोर मचाते हैं, और कुछ औरतें जो गैर मुस्लिमों के हाथों बिक गई है वो बुरका ओढ़ करके नकाब ओढ़ करके और मीडिया पर आकर कहते हैं कि हाँ तलाक जो है नक्की नहीं होती है, यानी तीन तलाक अगर एक मजलिस में दिया तो नहीं होती है, एक ही तलाक होती है। उन्हें इंशाअल्लाह हदीस पाक और कुरान अज़ीम की दलील की रोशनी में आपको वाज़ह करूँगा, इसलिए ताकि आपको यकीन रहे और आपको पता रहे कि हदीस शरीफ में खुद सरकार की सुन्नत से बल्कि कुरान से साबित है कि अगर एक मजलिस में तीन तलाक दिया तो तीन तलाक वाकई हो जाएगी, ये आपको इल्म होना जरूरी है, ठीक है। चूंकि पूरे हिंदुस्तान में कुरान बचा है। दूसरी सूरत हलाला की है कि हलाला बाजों का जाहिल किसी के जो लोग होते हैं ना वो कहते हैं कि भाई मर्द ने गलती किया तो मर्द ने बीवी को तीन तलाक दिया, अब औरत जाए दूसरे से निकाह करे और दूसरे के पास रात गुजारे, ये तो जुल्म है, यानी गलती कोई और करे सजा कोई और भुगते। ये लोग मुसलमान नाम के जाहिल किस्म के लोग होते फैलाने वाले, वो कहते हैं और इस नाम पर उंगली उठाते हैं, इस नाम के तरीका गलत है। मैं आपको पूरी तफसील इंशाअल्लाह से बताऊंगा कि हलाला का जो हुक्म है और हलाला का जो तस्वीर इस्लाम में है वो इन जाहिलों की तरह नहीं, जिस तरह जाहिलों ने समझ रखा हुआ है वो हलाला का मतलब नहीं है। वो क्या मतलब है आज वक्त नहीं है, इंशाअल्लाह आइंदा दस में जब एक बहुत बड़ा इल्म है आप मुसलमान फैलाने वाले जाहिल किस्म के लोग इस्लाम पर उंगली उठाते हैं और ये कहते हैं कि गलती मर्द कर रहा है और सजा औरत को मिल रही है, मर्द ने तीन तलाक दिया और हुक्म औरत को रहा तो वो जाकर के किसी दूसरे आदमी से निकाल कर उसके पास रात गुजारे, ये तो जुल्म है माजिदा। तो क्या इस्लाम जुल्म का मजहब है? इस्लाम जुल्म सिखाता है तो उसकी जहालत उसे पता नहीं हलाला किसे कहते हैं और क्या कहते हैं कि इस्लाम का ये जो कानून है कितना मुकद्दस है और इस कानून के पीछे हिकमत क्या है राज क्या है उस जाहिल को पता नहीं होता, कभी इनको सीखते नहीं है। तो आपके जहन में कभी ये सब ये गंदी सोच ना आए या आपका जहन कोई गंदा आदमी खराब न करने पाए, लिहाजा इस बात को जहन में रखना हमारे लिए क्या है जरूरी है ताकि हमारे इस्लाम के बारे में मालूम हो। अगर कोई हमसे कहना चाहे तो उसे हम जवाब दे सकते हैं कि नादान जो तुमने हलाला का मतलब समझा वो हलाला का मतलब नहीं है, हलाला का मतलब ये है जो हम तुझे बताते हैं। इंशाअल्लाह हलाला के बारे में और तलाक सलासा के बारे में आइंदा जो बुधवार आएगा दर्स होगा, आज बात खत्म करता हूँ। अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में दुआ करना पाक इन तमाम नसीहतों पर हमें अमल पर रहने की तौफीक अता फरमाए। आखिर में आपको वजीफा अता कर देता हूँ, वो वजीफा सुन लीजिए। अल्हम्दुलिल्लाह, वजीफा ये है अपने निगाहों को रोशन करने का, वजीफा आंखों की रोशनी के लिए। आज आपने देखा होगा छोटे छोटे बच्चों को चश्मा लगाता है, लंबा आ जाता है, देखा नहीं देखा? छोटे छोटे बच्चे होते हैं ना 8 साल 10 साल 12 साल उनको चश्मा लगाता है, और इस दौर में अल्लाह पाक जिसकी आंखों को सलामत रखे बगैर चश्मा के देख ले बहुत बड़ी नेमत है। आँख कितनी बड़ी नेमत है कोई इंसान तसव्वुर कर सकता है? ये उसको पूछो जिसके पास आँख नहीं है पता चलेगा कितनी अजीम नेमत है आँख, और आँख बहुत नाजुक चीज़ है। छोटे छोटे बच्चों को चश्मा आ जाता है तो निगाहें कमज़ोर हो जाती हैं, आँखों की कमज़ोरी निगाहों की कमज़ोरी दूर करने का और निगाहों में रोशनी हमारे बाकी रहे अल्लाह करे कभी कम ना उसका वजीफा नहायत ही आसान आपको अर्ज करता हूँ। वो सुन ले नहायत ही आसान है और सारी जिंदगी मरते दम तक इस पर अमल करेंगे। अल्लाह पाक चाहेगा तो बुढ़ापे तक इंशाअल्लाह हमारी आँखों की रोशनी कम ना होगी इंशाअल्लाह। वजीफा ये है आँखों की रोशनी बढ़ाने का बाकी रखने का वजीफा ये है कि हर नमाज के बाद 11 मरतबा या नूरो अल्लाह का नाम पाक है या नूरो नूर के मारे रोशनी होता है। यहाँ पर सीधा हाथ अपनी पेशानी पर रखेंगे सीधा और 11 मरतबा एक साथ में पढ़ना आपको या नूरो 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 एक साथ में 11 मरतबा सीधा हाथ पेशानी पर रख करके एक साथ में 11 मरतबा या नूरो या नूरो या नूरो ये पढ़ करके और दोनों उंगली है ना उंगली पर दोनों हाथों की उंगली पर इस तरह दम कर लेंगे और दम करके फिर आंखों से लेंगे। समझ गए? सीधा हाथ पेशानी पे रखकर 11 मरतबा एक साथ में बीच में साथ में या नूरो या नूरो आराम से पढ़ लेंगे। अव्वल आखिर दुरुस्त पढ़ लेना हुसैन बरकत के लिए
11 मरतबा पढ़ करके और उसको अपने दोनों हाथों की उंगली को उंगली पर दम कर लेंगे और दम करके फौरन अपनी आंखों से ऐसे दम करके अपनी आंखों से लगा दें, ऐसे लगा दें बस। ये अपनी जिंदगी का मामूल बना दें। इंशाल्लाह अगर रब चाहेगा इस नाम पाक की बरकत से, या नूर अल्लाह का नाम है ना, और ये हमारे उलमा ने फरमाया कि जब बंदा अल्लाह पाक का कोई नाम वर्द करता है ना, उस नाम का जो माना होता है बतौर खैरात अल्लाह ताला नाम का जो माना होता है उसकी झोली में डाल देता है। जैसे कि यार नूर ऐ रोशनी बिखेरने वाले अल्लाह पाक का नाम है। अब जब आप ये पढ़ेंगे अल्लाह का नाम या नूर अल्लाह का नाम दे रहे हैं, तो अल्लाह ताला आपकी आंखों में उसके नाम की बरकत से जो रोशनी आपको आंखों में डाल देगा और बाकी रखेगा। तो ये आसान है, उसी का पढ़ेंगे इंशाल्लाह कल फजर की नमाज के बाद ही आप पढ़ना शुरू कर देंगे, बरकत मिलेगी। आसान है, बिल्कुल मामूली है, सवाब भी मिलेगा और आंखों को शुरू बाकी देंगे। तो या नूर 11 मरतबा के साथ में सीधा हाथ अपने माथे जरा करके पढ़ करके हाथ दोनों हाथों की उंगली पर दब करके आंखों में लगा लेना, इंशाल्लाह इसकी बरकतें नसीब होगी। अब सवाल